मध्य प्रदेश और राजस्थान में हाल के दिनों में 14 बच्चों की मौत के बाद केंद्र सरकार अब जाग गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी दवा निर्माताओं से भारत में दवा उत्पादों के लिए संशोधित अनुसूची एवं मानदंडों के अनुसार कड़ाई से अनुपालन करने को कहा है। मंत्रालय ने चेतावनी जारी की कि अनुपालन न करने वाली इकाइयों के लाइसेंस रद्द कर दिए जाएंगे। यह निर्देश रविवार शाम को सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ हुई एक आपात बैठक के बाद आया है। ये बैठक तमिलनाडु औषधि नियंत्रण विभाग की एक रिपोर्ट के बाद हुई, जिसमें कफ सिरप ब्रांड कोल्ड्रिफ के नमूनों में ड्राई एथिलिक ग्लाइकोल यानी DEG की मात्रा स्वीकार्य स्तर से अधिक पाई गई थी। एक न्यूज रिपोर्ट के अनुसार बीते 3 साल में कफ सिरप की वजह से 300 बच्चों को जान गंवानी पड़ी। फिलहाल उत्तर प्रदेश सरकार ने कोल्ड्रिफ कफ सिरप पर बैन लगा दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कफ सिरप में सॉल्यूशन के रूप में डाई एथिलीन ग्लाइकोल यानी DEG और एथिलीन ग्लाइकोल यानी EG को मिलाया जाता है। यह जहरीले पदार्थ होते हैं। 1 किलोग्राम में 1 से 2 मिलीलीटर एथिलीन ग्लाइकोल मिलाने पर लोगों के लिए जानलेवा हो सकता है। इसमें मरीजों में उल्टी, बेहोशी, ऐंठन, हृदय संबंधी समस्याएं और किडनी फेल होने का खतरा होता है। अक्टूबर 2022 में भी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने खांसी की दवा के 4 नमूनों में एथिलीन ग्लाइकोल और डाई एथिलीन ग्लाइकोल की मौजूदगी को जहरीले पदार्थ के रूप में चिन्हित किया था। उस वक्त इस कफ सिरप को हरियाणा की मेडेन फार्मास्यूटिकल ने बनाया था। गैम्बिया में 70 बच्चों की मौत के लिए इसी कफ सिरप को जिम्मेदार बताया गया था। डाईएथिलीन ग्लाइकोल एक रंगहीन और गंधहीन अल्कोहलिक कंपाउंड है। इसका सेवन जानलेवा हो सकता है। यह जहरीला होने की वजह से डाईएथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल को खाने या दवाओं में मिलाने की अनुमति नहीं है। ऐसी घटनाएं पहले भी भारत, अमेरिका, बांग्लादेश, पनामा और नाइजीरिया में रिपोर्ट की गई हैं। 2007 में अमेरिका के FDA ने एथिलीन ग्लाइकोल और DEG को जहर बताया था। यह अमेरिका समेत कई देशों में आज भी बैन है। तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए किन्नी टाइम्स के साथ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।